आज हमने हमारे बर्ड्स को खाने के लिए कुछ चावल उबाल के दिए हैं और थोड़ा सा सीड मिक्स जो हम डेली बेसिस पे देते हैं। और चावल देखो ये कितने शौक से खा रहे हैं। अभी देखो आप सारे नीचे आ जाएंगे खाने के लिए सारे के सारे। वैसा नहीं कि अपन इनको डेली बेसिस पे एक ही चीज़ देते रहे, जैसे चावल दे दिया तो चावल ही देते रहना। हर रोज़ कुछ ना कुछ अलग देते रहना है जिससे इनका शौक भी बढ़े, खाते पीते भी रहें। कुछ भी आप डालोगे तो पूरा फिनिश करेंगे, अच्छे से खाएंगे। अभी आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से खा रहे हैं। उनकी हेल्थ भी आप देख सकते हो कितने अच्छे हैं, फुल एक्टिव फेस है। और ऐसा नहीं है कि फ्री है, सब के मुक्के में कुछ किसी का अंडे हैं, किसी के बच्चे हैं। अच्छा खाएंगे तभी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इससे पहले के एक वीडियो के अंदर मैंने इन्हीं की ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी आपके साथ शेयर